Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे नवेम्बर रे पुणी बात्या भय एका सांगे सृष्टि हेब दुईटी लघुचाप एही तारिख में बंगोपसागर नेब भयंकर रूप जार प्रभाव ओडिशा पर पड़िबो तेबे हठात बदल जीव पाणीपागर मिजाज माड़ी आसिब झड़ तोफान गोटे लघुचाप 14 तारिख में हेबाकु थिबा बेले अन्यटी 19 तारिख में हेबा नै सूचना एपटे फिलिपाइन्स रे टाइफोन तांडव 114 मृत 20 लाख प्रभावित घाटुची बात्या काला मेघे तेज जाना पाणीपाग को नहीं संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक वीडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेबे फिलिपाइन्स रे टाइफोन तांडव 114 मृत 20 लाख प्रभावित फिलिपाइन्स रे सामुद्रिक झड़ काला मेघीर तांडव देखा मिली एथिरे 114 जनक प्राणहानि घटी बेले शताधिक निखोज अछंती गत बुधवार दक्षिण चीन सागर सृष्टि होता झड़ जो सेबु प्रदेश सबुठ अधिक क्षतिग्रस्त होता जमापड़ी सेबु प्रदेश में 71 जन प्राण होता कहुच्छे प्राकृतिक विपर्यय 20 लाख लोक प्रभावित होता बेले 5.6 लाख लोक बासच्युत होता कहुच्छे तेज 4,50,000 लोकों को अस्थायी रिलीफ शिविर को स्थानांतर कर परिप्रेक्षी में राष्ट्रपति फर्डिनांड मार्कोस जूनियर देश में जरूरी परिस्थिति घोषणा करते बात्या प्रभावित अंचल में सड़क गुड़िक क्षतिग्रस्त होइथारु रिलीफ कार्य बाधाप्राप्त होइछि तेज गत बुधवार बात्यांचल को रिलीफ जोगाइबाकू जाइथा बेले फिलिपाइन्स वायुसेनार एक हेलिकप्टर दुर्घटनाग्रस्त होता जानवा मिली एथिरे 6 जनक प्राणहानि घटी काली मेघी जोगु फिलिपाइन्स रे केतक स्थान में आकस्मिक बन्या परिस्थिति सृष्टि होइछे एकाधिक नदीर जलपतन वृद्धि पाउथारु केतक ग्राम लोके जलबंदी अवस्था रही लक्ष्य कर फिलिपाइन्स सरकार झड़र मुकाबला प्रस्तुत रही बेले आकस्मिक बन्या स्थिति को अधिक जटिल कर सेबु प्रदेश गवर्नर पामेला बारिकु अत्रो कहते सूचनाजोग्य जे गत सेप्टेम्बर 30 रे सेबु प्रदेश में 6.9 तीव्रतार भूमिकंप होता बेले 79 लोक प्राण हराइथिले फिलिपाइन्स पाणीपाग कार्यालय पक्षर कहुए जे प्रशांत महासागर आउ एक सामुद्रिक झड़ दान बांधुआ बेले आगामी सप्ताह यह उत्तर फिलिपाइन्स रे व्यापक क्षति करिबो सेपटे पुणी आसुछि डबल लघुचाप तेबे गोटे नुहे आसुछि दुईटी लघुचाप गोटे लो प्रेसर 14 तारिख में अन्यटे 19 तारिख हेबा संभावना रही एने पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग बात्या मंथा प्रभाव में बर्तमान पूर्व केन्द्रीय और तत्सलग्न उत्तर पूर्व बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही 12 तारिख में दक्षिण पूर्व बंगोपसागर पहुंचब तेज लघुचाप प्रभाव में राज्य में वर्षा हेब कि नहीं ताहा एबे जनापड़ी ना आगक स्पष्ट जनापड़ी पाणीपाग विभाग सेपटे पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान कहूँ आसंता 2 दिन जाए राज्य में तापमात्रा अपरिवर्तित परवर्ती 3 दिन में पारद प्राय 2 ରୁ 3 डिग्री खसीज अंतर्जातीय पाणीपाग विज्ञानी बेल नोल ECMWF मॉडल को आधार कर 2026 आरंभ लालिनारू एलिनो स्थिति को आसिब पश्चिम प्रशांत महासागर जलराशि हठात उत्तप्त हेबा जोगु यह पूर्व दिग को मुहाइबा सहित एलिनो स्थिति सृष्टि हेब जदि एभली स्थिति सृष्टि है तेज 2027 विश्वर तापमात्रा बढ़ियो बोली से कहते एपटे रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री कमिब राज्य में वर्षार प्रभाव नथिबारु पाग मुख्यतः सुखिला रही समग्र राज्य में रातिर तापमात्रा साधारण रहुथिबारु अल्प शीत अनुभूत होउछे बर्तमान राज्य को उत्तर दिगरू सुखिला थंडा पवन आसूची तेणु आगामी 3 ରୁ 4 दिन मध्य रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री कमिबार संभावना रही आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका डॉक्टर मनोरमा महांती सूचना दैछन्ते।